परय काजु लग तनु परिहरहि, जिम हिम उपल कृषि दल गरहि। बंदहु खल जस शेष सरोसा, सहस बदन पर वरनई पर दोषा। सीताराम। जैसे ओले खेती का नाश करके अपने आप ही गल जाते हैं, वैसे ही दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुनि प्रणवहु पृथ्वीराज समाना, पर अघ सुनहि सहस दस काना। बहुर शक्र सम बिनवहु तेहि, संतत सुरानी के हित जेहि। सीताराम। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरे के पापों को सुनते हैं, फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा मदिरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरा नीक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचन वज्र जहि सदा पियारा, सहस नयन पर दोष निहारा। सीताराम। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो हजार आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरे मीत हित, सुनत जरहि खल रीत। सीताराम। जान पान जुग जोर जन, बिनती करहि सप्रीत। सीताराम। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिस कीन निहोरा, तिन निज और न लाऊ बेभोरा। बायस पलिहै अति अनुरागा, होहि निरामिष कबहु की कागा। सीताराम। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौवों को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंदहु संत सज्जन चरना, दुख प्रदेव भय बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। सीताराम। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोंक जिम गुण बिल गाही। सीताराम। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। सीताराम। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला होता है और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला होता है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भले अन भल निज निज कर तूती, लहत सुजसे अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सर साधु, गरले अनल कलिमल हरि सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जहि भावनी किते सोई। सीताराम। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयशों की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाहे पै लहै, लहै निचाहे नीच। सुधा सराहे अमरता, गरल सराहे मीच। सीताराम। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। खले अघे गुण साधु गुण गाहा, उभय पारे उदधि अवगाहा।
तेहते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। सीताराम। दुष्टों के पापों और गुणों की, साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले पहुँच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण शाना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। सीताराम। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु कुजा सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमीय सुजीवन माहुर मीचो। सीताराम। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य लक्ष्य रंक अवनीशा। काशी मग सुर सर क्रम नासा, मरु मारव महिदेव गमाशा। सीताराम। सरग नरग अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। सीताराम। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन, सुंदर जीवन मृत्यु। माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता। रंक राजा, काशी मगध, गंगा कर्मनाशा। मारवाड़ मालवा, ब्राह्मण कसाई, न स्वर्ग नरक। अनुराग वैराग, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों को विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतार। सीताराम। संत हंस गुण गाय परिहर बार विकार। सीताराम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण किया करते हैं। सीताराम। अस विवेक जग देई विधाता, तब तज दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले हूँ प्रकृति बस चुकई भलाई। सीताराम। विधाता जब इस प्रकार हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्मों की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सीताराम। सो सुधारि हर जन जी मिले हैं, दलि दुख दोष विमल जसुले ही देहि। सीताराम। खलऊ करहि भल पाई सुसंगो, मिटहि न मलिन भू सुभाव भंगो। सीताराम। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होकर होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लख सुबेश जग वंचक जेहू, बेस प्रताप पूजिय तेहू। उघुरहि अंत न होय निबाहू, काल नेम जिमि रामन राहू। सीताराम। जो वेशधारी ठग है, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ है। किए सीताराम भगवान की जय। किए हूँ कुबेशु साधु सन्मानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु। सीताराम। हानि सुकुसंग सुसंगति लाहू, लोकहूँ वेद विदित सब काहू। सीताराम। बुरा वेश बना लेने से भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते भी हैं। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, की चाहे मिलहि नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कारिख होई, लिखिए पुराण मंजू मसी सोई। सोई चले अनले अनिल संघाता,
होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है। वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। सीताराम। ग्रह भेषज जल पवन पट पाई सुजोग कुजोग सुजोग होई कुबस्त सुबस्तु जल लखै सुलक्षण लोग। सीताराम। ग्रह, औषधि, जलवायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद की विधि कीन। सीताराम। शशि शोषक पोषक समझ जग जस अप जस दीन। सीताराम। महीने के दोनों पखवाड़े में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला, दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राममय जान। सीताराम। बंदहु सबके पद कमल सदा जोर जुगपान। सीताराम। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राममय जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व बंदहु किन्नर रजनीचर कृपा करहूँ अब सर्व। सीताराम। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,00,000 जात जीव जल थल नभवासी। सिय राम मैं सब जग जानी करऊँ प्रणाम जोर जुग पानी। सीताराम। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उद्भिज, जरायु जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। सीताराम। जान कृपा कर किंकर मोहु सब मिल करऊँ छाड़ी छल छोहु। निज बुद्धि बल भरोसे मोहि नाही ताते बिनौ करऊँ सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गाहा लघुमति मोर चरित अवगाहा। सूझ न एकौ अंग उपाऊ मन मति रंक मनोरथ राऊ। सीताराम। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह समुद्र है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग और कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीचे ऊंची रुचि आछी चाहे हमें जुग जुरई न छाछी। छमी है सज्जन मोर ढिठाई सुनी है बाल वचन मन लाई। सीताराम। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मानकर मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक करे तो तरी बाता सुनी है मुदिते मन पितवरु माता। हंसी है क्रूर कुटिल कुविचारी जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कबत्ति कहीं लाग ननी का सरस हूँ अथवा फीका। जे पर भनित सुनत हर साही ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो अत्यंत फीकी अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं।
जग बहु नर सरि सर, जग बहु नरि सर सरि सम भाई, जे निज बाढ़ि बढ़हि जल पाई, सज्जन सुकृत सिंधु सम कोई, देखी पूरी विधु बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोटे अभिलाष बड़, करहूँ एक विश्वास, सीताराम पाए हैं सुख सुनी सजन सुजन सब, खल करी हैं उपहास। सीताराम मेरा भाग छोटा है, अच्छा इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट सभी हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होई तिमोरा, काक कहें कल कंठ कठोरा। सीताराम हंसियाँ बकदा दुर्चात कहीं, हंसी हैं मलिन खल विमल बात कहीं, किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहों को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबित रसिक न राम पद नेहु, तिन कह सुखद हास रसेहु, भाषा भनित भूरी मति मोरी, हंसी बेजोंक हंसे नहीं खोरी। सीताराम जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीति न सामुझिनी की, तिनि हैं कथा सुनि लागी हैं फीकी, हरिहर पद रति मति कुतर न कुतर की, तिन महु मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना ही अच्छी समझ है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जानी, सुनी है सुजन सुराही शुबानी, कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सीताराम सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। सीताराम आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना, भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। सीताराम नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता की भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य लखाऊं सत्य कहूं लिख कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। भानित मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सीताराम सो विचार सुनी है सुमति, जिनके विमल विवेक। सीताराम मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। यही मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। सीताराम मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। सीताराम इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे श्री पार्वती सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं।
भनित विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम बिन सो न सो। विधु बदनी सब भांति समारी, सोहुन बसन बिना बर नारी। सीताराम। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती।